Good afternoon, my dear students. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Now, I want to ask you a question that which question you want as an extra lecture? Which question is more harassing you? ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो आपको सबसे ज्यादा परेशान कर रहा है? प्लीज मुझे फटाफट इसका जवाब बताएं. So that we can directly focus on that question only. An important point is also covered. An extra question we can take. Now in this question, very first on page number 85, question number 16. Let us continue. I'll give you all the rights. You can unmute yourself. मेरे साथ जल्द से जल्द. ये नीला एंड शीला का क्वेश्चन है. Where they are the partners of partnership firm sharing profit and loss in capital proportion. ये capital proportion हमें कहाँ से मिलेगा? उनके capital से. ठीक है. कैपिटल इज 1 लाख एंड 50,000. तो जनरली यहाँ से पता चल रहा है इफ वी टेक 50,000 वन देन 1 लाख विल बी ट्वाइस ऑफ 50,000. सो हियर वी कैन से द कैपिटल प्रोपोर्शन इज 2:1 ऑल्सो. चलो कुछ बच्चे मेरे हैं खास जिनको मैं यहाँ पर सॉल्व करवा रहा हूँ. हाउ वी विल टेक दिस 1 लाख का प्रोपोर्शन कैसे ढूंढा जाए सर? चलो उनके लिए मैं यहाँ पर सॉल्व कर रहा हूँ. लेट अस टेक 1 लाख एंड 50,000 ऑन द स्क्रीन. ओके सर, वी हैव टू पार्टनर्स नीला एंड शीला. नाउ फर्स्ट सर. यस बेटा. सर स्क्रीन नहीं दिख रही आपकी. नहीं दिख रही. ओके ब्लैक है. व्हाइट बोर्ड. हाँ नहीं दिख रहा. यस सर. Others, are you all able to see that? Yes, sir. Visible. Yes, sir. Yes, sir. Visible. Visible. हाँ. Okay. So, आपके ऊपर कनेक्शन इश्यू अगर है तो प्लीज देख लीजिए. अगर कोई कनेक्शन प्रॉब्लम हो तो हो सकता है थोड़ी देर में आपको दिखेगा. डोंट वरी. ओके. Now you are able to see this. Now. Okay. So, whenever we go with the proportion, तो सबसे पहले proportion के लिए यहाँ पर zero किसी काम के नहीं है. But we have here 4, here also 4, दोनों में same same जितना लगता है काट दो. What we will get here? Sir. Yes, बेटा. Now we are getting now here 10 and here 5. So now let us solve them further. 5 ones are 5. 5 twos are 10. We will have here capital ratio. This was the amount of capital and this is the capital ratio. Clear? Okay. 2:1. So write down in the capital ratio, capital proportion ke yahan par likh do, it is 2:1. All right. So now from the balance sheet, everyone participate with me. From the following trial balance and adjustment, prepare final account. Now our trial balance ends on 31/3/17. So what about this capital? Capital will have credit balance. Write down here liability. In both the capital. Acha. Ab ye liability mein hum pehle likhte the. Ab hum kya bana rahe hain yahan par? Partners. Capital. Account. So mark here PCA, partners capital account. और partners capital account में आप इनको क्या करोगे? Credit. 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 Understood? Capital will have credit balance. Drawings will have debit balance. So drawings we will debit here. तो ड्रॉइंग्स को मार्क करो डी फॉर डेबिट, डी फॉर ड्रॉइंग्स. वेरी सिंपल. नाउ सप्लायर्स एंड कस्टमर्स. सप्लायर्स एंड कस्टमर्स, व्हाट डू यू मीन बाय सप्लायर्स? सप्लायर्स मींस क्रेडिटर्स. सो क्रेडिटर्स विल हैव क्रेडिट बैलेंस.
सो सप्लायर 60,000 पे मार्क करो, इट इज अ लायबिलिटी. कस्टमर्स मीन्स डेटर्स. यस, डेटर्स विल हैव डेबिट बैलेंस. एसेट मार्क करो 90,000 एसेट. अब इसका भी एक लॉजिक है, आप लोग हमेशा याद रखना, ये जो डेबिट बैलेंसेस होते हैं ना, इसके रूल के हिसाब से डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस. नॉमिनल का रूल है डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस. क्रेडिट क्रेडिट ऑल इनकम इनकम्स प्रॉफिट्स एंड गेन्स. बहुत बढ़िया. या तो डेबिट द रिसीवर और रिसीवेबल. डेबिट व्हाट कम्स इन, डेबिट व्हाट कम्स इन मतलब असेट कम्स इन आ सकता है. सो वी विल हैव हियर ऑल assets and receivables. Clear? Yes. तो debit में हमें assets मिलेंगे या तो expense मिलेंगे. ये rule throughout your lifetime याद रखना. Credit में क्या मिलेंगे? Incomes और liabilities. और liabilities और payables. Credit what you have to pay. Isn't it? Who is the giver? So जिसने आपको सामान दिया है, कोई चीज दी, उसको लायबिलिटी पे करनी पड़ती. नाउ दिस गुड्स रिटर्न. अब यहां देखो, यहां डेबिट बैलेंस है. डेबिट में बैलेंस छे. सो डेबिट बैलेंस मींस व्हाट कम्स इन. गुड्स कम्स इन मतलब कौन सा रिटर्न. सेल्स रिटर्न सेल किया है वो रिटर्न कम्स इन. वो रिटर्न आपको आया सेल्स रिटर्न. माइनस फ्रॉम सेल्स यू कैन मार्क इट माइनस फ्रॉम सेल्स. 3,000 हो जाएगा परचेज रिटर्न. माइनस फ्रॉम परचेज. चलो बहुत अच्छे. अब आगे बिल्स. डेबिट इज बिल्स. रिसीवेबल सिंपल असेट. क्रेडिट इज बिल्स. पेएबल लायबिलिटी. अब ये कैश एंड बैंक दोनों साथ में तो आते थे, पर यहाँ डेबिट और क्रेडिट दोनों में अमाउंट है. So raise your hand. How you will analyze what is this? Raise your hand. Acha, yeah, Hetal. Yes, sir. Sir, cash है वो और उसका मतलब debit balance है means it is an asset and bank is on the credit balance that is it's a bank overdraft that is liability. Very good बेटा. पर मुझे ये बताइए कि क्या हम cash को credit में नहीं लिख सकते? Yeah, we write it credit if we have credit balance. Yes, but cash कभी credit balance हो सकता है? No, it will be negative. इसीलिए क्या याद रखेंगे सबसे खास, whenever you have cash and bank both, you will first underline cash, make it debit. Cash will be my current asset. Which asset? Current asset. Always cash you will have asset. This is debit balance. Understood. Agar bank aapko diya hota to bank aapka yahan par agar bank debit mein diya hota to bank bhi aapka asset tha, bank balance. Par yahan bank mein do cheeze hoti hai, bank balance bhi hota hai aur bank ओवरड्राफ्ट होता है. तो ये वाला बैंक कौन सा आ जाएगा? क्रेडिट. मतलब यहाँ पे लायबिलिटी. यस, मार्क हियर बैंक इन ब्रैकेट ओवरड्राफ्ट. दिस इज बैंक ओवरड्राफ्ट. ऑल क्लियर विद दिस? एनी डाउट्स? यस सर. बैंक को डेबिट वाला क्यों नहीं लिया? सबको पता चल गया, हमेशा सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस कैश को दिया जाएगा. Now, this is bad debts, debit, this is bad debts, bad tables. सबको पता होगा यहाँ पर bad debts will be your debit balance, tat table. So yes. This is bad debts. You will record on tat table.
एंड दिस इज रिजर्व दैट इट्स रिजर्व ट्रायल बैलेंस. इसको आप माइनस करते थे डेट टेबल में TAAT. यस सो नाउ दिस इज बैड डेट रिजर्व. वेरी गुड मार्क बैड डेट्स एंड बैड डेट्स रिजर्व. परचेज एंड सेल्स बहुत सिंपल एवरीवन. कहां जाएंगे कौन से अकाउंट में? ट्रेडिंग ट्रेडिंग बहुत बढ़िया. ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट इज परचेज क्रेडिट सेल्स. सो ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड एंड ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड. नाउ वेजेस एंड आउटस्टैंडिंग वेजेस. वेजेस मतलब लेबर चार्जेस. परचेज रिलेटेड एक्सपेंस हुआ इजंट इट. परचेज रिलेटेड एक्सपेंस कहां जाएगा? परचेज रिलेटेड एक्सपेंस ट्रेडिंग अकाउंट. ट्रेडिंग अकाउंट. सो मार्क हियर वेजेस. अच्छा ये आउटस्टैंडिंग वेजेस लायबिलिटी. आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस विल बी योर लायबिलिटी. तो यहां देखो क्रेडिट में हमने लिखा है ऊपर लायबिलिटीज यहां पर आ जाएंगी. 2000 विल बी आउटस्टैंडिंग वेजेस. सो आउटस्टैंडिंग वेजेस पर खास एक ज इफेक्ट जैसे आनु અહીંયા બેટા આઉટસ્ટેન્ડિંગ વર્ડ છે એનો મતલબ એવું નથી કે કોઈ એડજસ્ટમેન્ટ છે રાઈટ. સો અહીંયા ક્રેડિટ અન્ડરલાઈન કરજો સ્પેસિફિકલી રાઈટ હિયર લાયબિલિટી. અન્ડરસ્ટુડ? ધ સેમ થિંગ કેન હેપન વિથ સેલરી એન્ડ આઉટસ્ટેન્ડિંગ સેલરી ઓલસો. કોઈ પણ એક્સપેન્સમાં આવું કરી શકે છે. નાઉ મશીન. હિયર મશીન ઇઝ ફોર ઓફિસ. સો મશીન ઇઝ અસેટ. अच्छा ये ऑफिस वर्ड है इसका मतलब इसका डेप्रिसिएशन आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इंक्लूड करेंगे. ठीक है. कुछ फॉर्म्स होते हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस नहीं है उनका. उनका पर्पस क्या है? उनका पर्पस क्या? मैन्युफैक्चरिंग गुड्स. मैन्युफैक्चर करते हैं तो मशीन उनको मैन्युफैक्चर में काम लगेगा. यस तो उनका मशीन ट्रेडिंग अकाउंट में डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड होगा उनका. Understood? अगर ये ऑफिस वर्ड नहीं दिया हो और कोई फैक्ट्री वर्ड दिया हो मैन्युफैक्चरिंग वर्ड दिया हो. अंडरस्टूड एवरीवन? यस सर. या यस सर. व्हाट अबाउट दिस डेप्रिसिएशन ऑन मशीन? रेज योर हैंड. एनीवन वुड लाइक टू कमेंट एनीथिंग? एसेट में प्लस. यहां डेप्रिसिएशन मशीनरी में प्लस. मशीनरी में प्लस. अच्छा इसके चलो दो इफेक्ट हैं. दोनों के बारे में मैं डिस्कस कर देता हूं. सबसे पहले तो आप सिर्फ और सिर्फ ट्रायल बैलेंस में ये डेप्रिसिएशन आया. बच्चों ध्यान देना पहला इफेक्ट ये सिर्फ डेप्रिसिएशन है तो ये आपका क्या हो जाएगा? एक्सपेंस हो जाएगा. प्रॉफिट एंड लॉस एक्सपेंस. बिल्कुल प्रॉफिट एंड लॉस में जाना चाहिए. कहां पर? प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड पे जाना चाहिए. ठीक है तो मैं यहाँ पर एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट आपको मार्क करवा रहा हूँ. कुछ बच्चों को बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन इस तरह का होगा. सो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट में जाना चाहिए. बट ऑलवेज सी इफ यू विल हैव एडजस्टमेंट रिलेटेड डेप्रिसिएशन ऑन मशीन. है क्या? यस सर है. 6.5. तो अब हमें क्या करना पड़ेगा? अब हम इसे डेबिट साइड लिख सकते नहीं क्योंकि क्योंकि ये डेप्रिसिएशन कौन सा है? ड्यूरिंग द ईयर. पता चला ड्यूरिंग द ईयर मतलब मैंने ईयर एंडिंग होने के बाद लास्ट ईयर जब एंड हुआ तो मैं मशीन कुछ ओपनिंग बैलेंस पे यहां पर लेके आया था पर मैंने इस साल डेप्रिसिएशन लगा दिया. कितना लगाया? 3500. तो उससे क्या हो गया? ये जो वैल्यू है 36500 का वैल्यू कम हो गया. क्यों कम हो गया? 3500 का डेप्रिसिएशन लगाने से कम हो गया isn't it? तो अब मुझे अगर 10% पूरे साल का डेप्रिसिएशन लगाना है तो मैं ये 10% किस पे लगाऊंगा? ओपनिंग बैलेंस ऑफ मशीन. ध्यान देना ओपनिंग बैलेंस ऑफ मशीन साल के स्टार्टिंग वाले वैल्यू पे. इस वैल्यू पे नहीं. तो स्टार्टिंग वैल्यू मेरे को कैसे मिलेगा? I will add this depreciation to the machine. तो इसे लिखो यहाँ. अब करेंगे plus. अब क्या करेंगे? Plus in asset. Machine. तो इसीलिए अब इसका expense वाला effect देंगे
नहीं, समझ गए, समझ गए क्यों नहीं दिया, क्योंकि यहाँ पे डेप्रिसिएशन एडजस्टमेंट में दिया है, तो ये हो जाएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट। सबको आ रही है बात समझ में? Yes. Anybody, yes, sir. Any doubts? कब क्या करना है? फाइनल, चलो फाइनल क्या करना है, मान लो ये डेप्रिसिएशन नहीं दिया होता तो हमें क्या करना था, सिर्फ एक्सपेंस साइड यानी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड लिख देते 3500 को और मशीन जाता असेट, समझ गए। पर यहाँ डेप्रिसिएशन दिया है तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक्सपेंस साइड लिखेंगे नहीं, हम ओपनिंग बैलेंस ढूंढने के लिए, मशीन का ओपनिंग बैलेंस ढूंढने के लिए डेप्रिसिएशन में ऐड कर देंगे। दिखाओ तो सभी अपने अपने कैलकुलेटर पर वर्कआउट करें, 36500 प्लस 3500 कितना आया, 36535 माइनस नहीं प्लस करना बेटा, प्लस 40,000। तो ये था ओपनिंग वैल्यू ऑफ मशीन और इस पे हम कैलकुलेट करेंगे जो डेप्रिसिएशन पची इन अभी इफेक्ट जैसे, खबर पड़ी गई? ऑल राइट, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। नाउ नेक्स्ट फर्नीचर, फटाफट असेट, असेट स्टॉक ट्रेडिंग डेबिट प्रीपेड इंश्योरेंस प्रीपेड एक्सपेंस। अच्छा जो डेबिट मशीन यहां कंफ्यूजन थसे घणा होने सर, लायबिलिटी असेट यहां ऊपर जो असेट बोले तो डेबिट, डेबिट बैलेंस हो तो असेट साइड लिखी लो, यहां मार्क करो असेट का तो यहां लिखी दो असेट। सैलरी पीएनएल प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट, बहुत जरस इंश्योरेंस प्रीमियम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस, प्रॉफिट एंड रेंट एंड टैक्सेस प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस प्रॉफिट एंड लॉस, गुडविल असेट, लीजहोल्ड बिल्डिंग असेट, असेट। दिस विल बी वेरी इंपॉर्टेंट, हम डायरेक्ट देखेंगे। अब यहाँ पर 1, 10, 14 फॉर 5 years, वी विल सी दैट डायरेक्टली, इंपॉर्टेंट है, मार्क दिस लीजहोल्ड बिल्डिंग इंपॉर्टेंट। फर्दर लीला लोन, हु इज लीला, लायबिलिटी, यस लायबिलिटी, लायबिलिटी आउटसाइडर है, अंडरस्टूड। नाउ आवर ईयर एंड ऑन 31st March पर हमने लोन ले लिया था 1st of November, सो फ्रॉम नवंबर टू मार्च, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च कितना महीना, इंटरेस्ट विल बी कैलकुलेटेड 5 months। चलो सो डायरेक्टली लेट अस कंटिन्यू विद द क्वेश्चन एंड यू विल सी द फॉर्मेट्स व्हाट वी मेक हियर। नाउ दिस इज द क्वेश्चन, we are preparing trading account in your board exam, directly make a full page, pure page, pure paise vasool karo, barabar page bhi pura use karo, paise bhi pure vasool karo, aapne jo presentation karna hai uske full mark lene hai, right? So trading account full page, profit and loss full page, obviously profit and loss appropriation half page you can prepare, capital account half page for two partners with date column, very important, and balance sheet finally with the full page. अब चलो सबसे पहला हम क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, इसमें हमारे पास है क्लोजिंग स्टॉक 1,10,000 एंड वी आर हैविंग इट्स मार्केट वैल्यू 20% मोर, तो अपने को क्लोजिंग स्टॉक 11 से सीखते आ रहे हैं, इट विल बी रिकॉर्डेड ऑन मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस विच एवर इज लेस, लेस, वेरी गुड। सो लेट अस डू विद द पोस्टिंग। अच्छा बच्चों बताओ इसके दो इफेक्ट क्या होंगे, जल्द से जल्द तुरंत, ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड 1,10,000 एसेट, बैलेंस शीट एसेट साइड क्लोजिंग स्टॉक 1,10,000। चलो बहुत अच्छे क्लोजिंग स्टॉक तो किया। अच्छा क्वेश्चन का स्टार्टिंग, क्वेश्चन का स्टार्टिंग हम करेंगे और एक नई मेथड से,
आपको याद रखना है सीसीडी। वाओ कैसे कॉफी डे, मजा आ गया सर। सीसीडी नहीं कॉफी पाउडर ऑल्सो। अरे भैया सी फॉर कैपिटल और करंट अकाउंट एंड डी फॉर ड्रॉइंग्स। देखो सीख गए एबीसीडी अकाउंट्स की। हम कैसे स्टार्टिंग करेंगे? वी विल राइट द ओपनिंग बैलेंस ऑफ दी ऑल, अंडरस्टूड? सीसीडी। तो हमारे पास अभी क्या है, कैपिटल अकाउंट है और ड्रॉइंग अकाउंट है, करंट नहीं। तो लेट अस कंटिन्यू। कैपिटल कहाँ लिखेंगे? पार्टनर कैपिटल अकाउंट क्रेडिट साइड। सो राइट डाउन फर्स्ट विद मी विद द ओपनिंग डेट 1/4/16। अपना ट्रायल बैलेंस का ईयर एंडिंग है 31/3/17, तो ओपनिंग हो जाएगा 1/4/16 बाय बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड नीला 1 लाख एंड शीला 50,000। वेरी इजी इजी। एक ही इफेक्ट, सिंगल इफेक्ट। ट्रायल बैलेंस आइटम विल हैव ऑलवेज सिंगल इफेक्ट, एडजस्टमेंट विल हैव टू इफेक्ट्स। और ये जो लाइन मैंने अभी बोली, इसी की वजह से आपका फाइनल अकाउंट टैली नहीं होता है कई बार। डोंट वरी, नाउ इट विल बी। अच्छा व्हाट अबाउट ड्रॉइंग्स? पार्टनर्स कैपिटल डेबिट, पार्टनर्स कैपिटल डेबिट, डेबिट साइड। द टू ड्रॉइंग्स अकाउंट विड्रॉ किया नीला 20,000, शीला 14,000। अच्छा कई बार यहाँ पर बच्चों को डेट का प्रॉब्लम होता है, सर यहाँ डेट क्यों लिखी है? क्लोजिंग। अपना प्रॉब्लम क्लोजिंग में होगा या ओपनिंग में होगा? डोंट वरी, ऑलवेज यू कैन कीप इट हियर ब्लैंक। मैं तो कहता हूँ ब्लैंक रखो, कोई बात नहीं। बट इफ यू वांट टू पुट डेट फॉर प्रेजेंटिंग, तो क्लोजिंग का कर दो। अगर कभी भी आपको डेट दी गई हो, इंटरेस्ट का कोई भी प्रॉब्लम हो, तो दे विल मेंशन यू विद द इंटरेस्ट एंड यू विल कैलकुलेट डायरेक्टली ऑन दैट। इसका फंडा क्या है? ड्रॉइंग का आप अलग से अकाउंट बनाते हो, लाइक वी हैव डन विद फर्स्ट चैप्टर। वहां पर देखा होगा एक इलस्ट्रेशन में, जो पहला इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स का है, वहां पर अलग अलग ड्रॉइंग्स की अमाउंट ड्रॉइंग्स के अकाउंट के साथ बनाई गई है ना। तो हम ड्रॉइंग्स का अलग अकाउंट बनाकर यहाँ पर क्लोजिंग बैलेंस ला देते, ये इसका मीनिंग हुआ। इसीलिए क्लोजिंग डेट आप लिख सकते। फर्दर सीसीडी हो गया, बताया कॉफी पी ली थी सर। अवे नेक्स्ट क्रेडिटर्स एंड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। हाउ मच? 6% इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऑन पार्टनर्स कैपिटल। सो कैपिटल हमने लिख दिया, नाउ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। आई डोंट नो व्हाट यू आर डूइंग राइट नाउ, आप पता नहीं कैसे सॉल्व करते होंगे, पर इसका एक बहुत इजी बहुत बढ़िया लॉजिक यहां पर मैं बताता हूं आपको। सबसे पहले कैपिटल क्या होता है, डेबिट या क्रेडिट? क्रेडिट। क्या होता है? क्रेडिट। क्रेडिट क्रेडिट पक्का पक्का क्रेडिट। शॉर्ट का क्रेडिट। यस। पार्टनर्स कैपिटल में हमने क्या किया, यहां क्या किया? मैं डेबिट करियो क्रेडिट जो जो सारे तो डेबिट करियो छे डेबिट छे इट इज डेबिट क्रेडिट कैपिटल इज क्रेडिट। तो सबसे पहले इसका इंटरेस्ट कैलकुलेट करो 31/3/17 लास्ट डेट को बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 6,000. Understood? 6,000. So 6,000 and 3,000. 3,000. Understood? तो सबसे पहला इफेक्ट हमेशा कहाँ देना? Yes. Partners, capital, account, same like capital. वैसे ही अगर drawings भी आए तो drawings का सबसे पहले इफेक्ट कहाँ देना? Partners. कैपिटल अकाउंट सेम लाइक कैपिटल, याद रह जाएगा? पक्का? बिल्कुल 100%। यस। नाउ व्हाट यू हैव टू डू, अब इसके ऊपर कौन सा अकाउंट है? अप्रोप्रिएशन, प्रॉफिट एंड लॉस। अप्रोप्रिएशन, अप्रोप्रिएशन, अप्रोप्रिएशन में इसको कर दो डेबिट, इसको कर दो अपोजिट। मतलब अप्रोप्रिएशन में इसको क्या करेंगे, अप्रोप्रिएशन में इसको क्या करेंगे? डेबिट। डेबिट। देखो यहाँ पे किया क्रेडिट, अप्रोप्रिएशन डेबिट। राइट डाउन हियर टू इंटरेस्ट ऑन
capital accounts and write down the name of partners. Nila and unki amounts likh do. 6,000 6,000 and 3,000 कितना सिंपल है हो गया तुरंत याद रखना या गोखने की जरूरत बिल्कुल नहीं है हमने क्या करना है सबसे पहला इफेक्ट दो कैपिटल अकाउंट में और उसका कर दो ऑपोजिट अंडरस्टूड यस वेरी नाइस अच्छा नेक्स्ट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स अच्छा उससे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में बच्चों किसी को भी कोई भी डाउट हो तो प्लीज रेज योर हैंड एनीवन अदर देन माय सुपरवाइजर कैन रेज देयर हैंड्स ओके चलो बढ़िया सबको क्लियर है इसका मतलब यस नाउ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स इज रिकवरेबल ये हम रिकवर करेंगे पार्टनर आप हमसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मांग रहे हो तो हम आपसे इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग भी मांग सकते हैं नीला 900 नीला 600 देखो मैंने बोला था कि आप कोई भी डेट ले लो आपको इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स का यहाँ पर डायरेक्ट अमाउंट मिल जाएगा अंडरस्टूड सो नाउ रेज योर हैंड हाउ वी विल डू विद इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स रेज योर हैंड हाउ वी विल डू विद इंटरेस्ट ऑन drawings oh priyanka yadav bolo beta sir interest on drawing partners capital mein debit side aayega very nice sabse pehla effect likh do partners capital account debit side jahan pe drawings wahan pe interest on drawings hai na so interest on drawings kitna 900 DL आहे सर 900 रुपये 600 रुपये रिकवर यस प्रियंका सर सेकंड इफेक्ट प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन क्रेडिट साइड यस इसके ऊपर अप्रोप्रिएशन अपोजिट यहाँ पे किया डेबिट तो अप्रोप्रिएशन में करेंगे क्रेडिट क्रेडिट बाय विद द वर्ड बाय इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग Nila and Sheila 900 and 600 1500 very good fantastic beta keep it up Completed? चलो अभी आगे चलते हैं आई होप यू ऑल आर गोइंग विद द पेस स्पीड नाउ 5% बैड डेट्स रिजर्व ऑन डेटर्स ये बैड डेट्स रिजर्व वाला हमारा क्वेश्चन आया तो पुट टेक ऑन डेटर्स डेटर्स यहाँ पर लिखा ही नहीं है सर आप कहाँ डेटर ढूंढ रहे हो कही थी सर ने बधु मड़ी है डेटर्स लग क्यों नहीं थी कौन सी अमाउंट लेनी है डी फॉर डेटर्स डेबिट 90,000 यस सो 90,000 फॉर टेक ऑन डेटर्स एंड टेक द 5% बैड डेट्स रिजर्व इसका सबसे पहला इफेक्ट असेट साइड पे ही देना Bad debts reserve 5%. 4,500. चलो मैं भी यहाँ पर 5% 4,500 और फॉर्मूला वाइज आई कैन यूज योर माइनस किया 85,500 आउटर कॉलम डू वी हैव एनी बैड डेट्स हियर नो बैड डेट्स अच्छा अब इसका जो टैग टेबल हम बनाते हैं चलो ये तो आपका एक्स्ट्रा में मैं पहला क्वेश्चन ले रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा टैग टेबल याद कर लें टैग टेबल कहाँ पर बनाते हैं बैड डेट्स प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं सो उसे कैसे याद रखेंगे पहले
बीडी देन बीडी टी आर एंड बीडी आर इसके बाद टी ए ए टी लास्ट वाला माइनस बाकी सब प्लस समझ गए एंड यू हैव डिस्काउंट सो यू विल हैव सेम बट यू विल एक्सक्लूड दिस गुड एनी डाउट विद दिस चलो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं विद द सेशन वी हैव हियर सॉल्व अच्छा अब ये है हमारा एडजस्टमेंट बैड डेट रिजर्व एडजस्टमेंट तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बैड डेट रिजर्व एडजस्टमेंट देखो थर्ड कॉलम है यहाँ पर बैड डेट रिजर्व एडजस्टमेंट कितना अमाउंट लिखे यहाँ पे 4500 बैड डेट्स ट्रायल बैलेंस प्लस बैड डेट्स एडजस्टमेंट प्लस बैड डेट्स रिजर्व एडजस्टमेंट माइनस बैड डेट्स रिजर्व ट्रायल बैलेंस बहुत अच्छे हो गए बेटा आंसर दे रहे हो चैट पे वेरी गुड नाउ चलो अब बैड डेट्स है अपने पास नहीं सो कीप इट दिस बोथ ब्लैंक जारे अपने ट्रायल बैलेंस ना इफेक्ट करीसु त्यारे अपने आ बनने लखी सकिए इफ यू वांट टू डू राइट नाउ यू कैन बट जस्ट सिंगल इफेक्ट्स अपने रेड जे छे ए एडजस्टमेंट छे अंडरस्टूड सो एना बे इफेक्ट आप ही देवाना अदर्स keep it blank or if you want to put a tick mark in trial balance and you can proceed with it up to you chalo bacha party next outstanding expense at the end of accounting year rent and salary underline this word ye ghatak shabd outstanding expense rent and salary so put tick on rent and put tick on salary chalo sabse pehle rent 12000 so raise your hand kaun sa student kaun tejasvi hai jo mujhe yahan par batayega sir rent and taxes ye jo expenses hote hain iske do effect kya hote hain यस जानवी जानवी बेटा तुम कारेली ब्राग ब्रांच जानवी बेटा यस यस सर दे इफेक्ट सु अभी सु बेटा अपने आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस 12000 डेबिट साइड लगी तो सबसे पहला प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इनर कॉलम टू रेंट एंड टैक्सेस यस सर अच्छा हवे अपने आउटस्टैंडिंग ना बे इफेक्ट तू आप इस वीएस जान ली? You want to add? No, it's outstanding rent. Okay, okay. चलो कोई अंदर नहीं. This Hari Brambert, Hari बेटा. You want to add anything? You want to try? Dwaj Gupta. Yes, sir. अच्छा Hari, the effect. What will be the two effect of outstanding expense? Liability में जाएगा बहुत बढ़िया एक है liability side और दूसरा यहाँ पे profit and loss account plus हो जाएगा plus करेंगे minus करेंगे plus करेंगे बहुत अच्छे चलो अब तक अगर ना पता चलता हो तो अब पता चल जाएगा now everyone just be attentive over here You will remember one thing. Outstanding word अगर आता है तो हमेशा उसे plus करेंगे. Outstanding will be added. और अगर advance word आता है तो उसको क्या करेंगे subtract करेंगे. सबट्रैक्ट करेंगे ऐसा क्यों होता है समझो जो भी हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है राइट उसके ऊपर हम क्या लिखते हैं पढ़ो तो जोर से पढ़ो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट फॉर द
ईयर एंडिंग. अच्छा सर, ट्रेडिंग अकाउंट के बाजू में भी क्या लिखा है आपने? फॉर द ईयर एंडिंग. फॉर द ईयर एंडिंग. आपने अकाउंट्स कई बार पढ़ा होगा पर कभी ये दिमाग में आया ये ईयर एंडिंग का मतलब क्या? ये तो सर बताने खबर छे 31 मार्च को ईयर एंडिंग बोलते हैं, इसलिए इधर भी ईयर एंडिंग लिखते हैं. बट व्हाट डू यू मीन बाय दिस ईयर एंडिंग? ये ईयर एंडिंग का मतलब हां बेटा रैंडमली यू कैन आंसर सर, यही 31/3/17 का तक ही रिकॉर्ड करने का मतलब. वेरी नाइस. और एक चीज, और एक चीज, ओनली अप टू 31st मार्च, ओनली अप टू 31st मार्च, ये एक चीज हो गई, बहुत बढ़िया. और एक चीज आती है स्टार्टिंग फ्रॉम 31/3/16. हाँ, कैन आई से फुल अमाउंट टिल 31st मार्च. ये दो चीजें अगर आप समझ गए तो आउटस्टैंडिंग और एडवांस का जो फर्जियात कंपलसरी एडजस्टमेंट आएगा तुमको, बच्चों ध्यान देना, आपको कंपलसरी एडजस्टमेंट आने ही वाला है बोर्ड एग्जाम में. लिख के ले जाओ किसी भी एग्जाम में, इन फ्यूचर कॉलेजेस आल्सो, किसी भी फील्ड में आप जाओ, वेदर इन बीबीए और होटल मैनेजमेंट, किसी भी तरह का अकाउंट आएगा, ये आउटस्टैंडिंग और एडवांस ये मर्केंटाइल बेसिस पे हम लिखते हैं. और आप दिल ठोक के कह सकते हो कि जितने भी बिजनेस होते हैं सबसे ज्यादा मर्केंटाइल बेसिस पे ही चलते हैं. मोर देन 80-90% बिजनेस मर्केंटाइल बेसिस पे चलते हैं, मतलब पैसा उधार रहेगा, जमा रहेगा, बाकी रहेगा, एडवांस में देना रहेगा, ये होता है मर्केंटाइल बेसिस. तो आपको क्या रिकॉर्ड करना है, पूरा पैसा रिकॉर्ड करो अप टू 31st मार्च. मतलब हमारा अप्रैल से लेकर मार्च तक जो ईयर एंडिंग होता है उसमें कहीं पे भी कोई भी अमाउंट क्या नहीं रहना चाहिए, बाकी रहना चाहिए नहीं. तो ये हो गया आउटस्टैंडिंग का सिद्धांत, बराबर, बाकी रहना चाहिए नहीं. ईयर एंडिंग का सिंपल लॉजिक, 12 महीने, कितने महीने? 12 महीने. मतलब ये अमाउंट कॉलम में जो भी अमाउंट आप लिखोगे 12 महीने की होनी चाहिए सभी की. मतलब अगर यहाँ आपने 10 महीने का सैलरी पे कर दिया, 2 महीने का बाकी आउटस्टैंडिंग, तो मैं यहाँ पे क्या करूँ, आप खुद जवाब दो, प्लस करूँ या माइनस करूँ? प्लस. एड. इसीलिए आउटस्टैंडिंग विल बी एडेड. ऑलवेज आउटस्टैंडिंग विल बी एडेड. एडेड हुआ तो डेबिट, इनकम हुआ तो क्रेडिट. पर आउटस्टैंडिंग दोनों जगह पे ऐड होगा. यहाँ पे भी 6 महीने का रेंट मिल गया, 6 महीने का बाकी, आउटस्टैंडिंग विल बी एडेड. आउटस्टैंडिंग विल बी एडेड. आउटस्टैंडिंग विल बी एडेड. खबर बड़ी बात है. यस. फॉर 31st ओनली. मतलब इसके आगे का अगर एडवांस में पेमेंट कर रहे हो तो एडवांस यानी प्री पेमेंट, प्रीपेड या प्री रिसीव, तो आप आगे वाले को कैंसल कर दो. क्या कर दो? कैंसल कर दो. ओनली अप टू 31st. तो यहाँ आपने एक्स्ट्रा पेमेंट कर दिया, 15 महीने का पेमेंट कर दिया, 3 महीने एक्स्ट्रा. तो आपका जो भी पेमेंट हुआ, 3 महीना एक्स्ट्रा पेमेंट कर दिया, तो क्या करेंगे यहाँ पर? Subtract. I will take only this year's expense and this year's income. इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? Year ending. बात आ गई समझ में सभी के? Sure. Understood? Yes, sir. ये ऐसा तीर है कि कभी भी आप फैमिली गेट टूगेदर में कहीं अगर एक साथ मिले हो तो माँ बाप अगर पूछते हैं किसी बाहर वाले को या कोई बाहर वाला आपके रिलेटिव्स आपके माँ बाप का दिमाग खराब, बेटा क्या कर रहे हैं अभी? कॉमर्स क्या किया? हमारा बेटा तो साइंस कर रहा है, उसको साइंस करना चाहिए था. तो वहां पे आप बता सकते हो साइंस में ये चीज अलग है, कॉमर्स में ये चीज अलग है,
और अगर वहां पर ज्यादा दिमाग खराब हो जाए तो खाली पूछ देना, अच्छा कॉमर्स आपको आता है सर तो ये ईयर एंडिंग क्यों लिखते हैं, आपको पता होना चाहिए। नहीं पता है? मेरे को पता है, इसीलिए मैंने कॉमर्स लिया है। आई एम मेड टू बी बेस्ट इन कॉमर्स। आगे बात समझ में? तो ऐसे तीन चार तर्क में बाण बिल्कुल भर देना ताकि कोई आप पर अटैक करे तो दो तीन आंसर देने के लिए तैयार हो। चलो अब ज्यादा टाइम ना लेते हुए फटाफट फटाफट आउटस्टैंडिंग वी विल एड, आउटस्टैंडिंग वी विल 300 एड। चलो यहाँ पर रेंट था 300 रुपए, तो मेरा रेंट अब टोटल पूरे साल का रेंट कितना हो जाएगा? 12,300। यहाँ पर ऐड कर देंगे। अच्छा अब सर ये तो पता चल गया आउटस्टैंडिंग को हम ऐड करेंगे, पर इसका दूसरा इफेक्ट कहाँ जाएगा? लायबिलिटी। हाँ अब ये पता कैसे चलेगा? देखो आउटस्टैंडिंग एंड एडवांस आ बनने में एक इफेक्ट तो था कि प्लस करवानू। चलो दो इफेक्ट हो रहे हैं यहाँ पर, एक इफेक्ट तो पता चल गया ऐड करना है, दूसरा इफेक्ट तो सर माइनस करना है, बराबर। अब हमेशा हैंड रूल याद रखना। हैंड क्या? हैंड रूल क्या कहता है? देखो प्रॉफिट एंड लॉस या फिर ट्रेडिंग अकाउंट या फिर अप्रोप्रिएशन, कोई भी आप बनाते हो तो उसमें दो चीज है जो बैलेंस शीट के साथ मिलती है, वो है आपका फॉर्मेट, एक है डेबिट दूसरा है क्रेडिट। अब इसको आप डेबिट क्रेडिट याद नहीं रखोगे, इसको क्या बोलने का, क्या बोलेगा? लेफ्ट एंड राइट। रख दो वहीं पर, बुक पे रख दो, बराबर। लेफ्ट एंड राइट, लेफ्ट वाला डेबिट पे आ गया, राइट वाला क्रेडिट पे आ गया। बैलेंस शीट के पास भी ऐसा ही एक फॉर्मेट है, राइट right. उसको हम लिखते हैं लायबिलिटीज एंड असेट्स, असेट। तो उसको भी अब हम याद कैसे कर कैसे रखेंगे? लेफ्ट एंड राइट। बराबर। ये मांजरा अगर सबको क्लियर हो गया तो देखो आउटस्टैंडिंग और एडवांस का दूसरा इफेक्ट भी आ गया। दूसरे इफेक्ट में क्या करना है? आउटस्टैंडिंग विल ऑलवेज गो ऑन सेम हैंड, outstanding will always go on same hand. outstanding will always go on same hand. मतलब expense, outstanding expense, यहाँ पे मैंने क्या किया? प्लस किया। कहाँ पे प्लस किया? कौन से हैंड पे? लेफ्ट हैंड पे प्लस किया। तो बैलेंस शीट में भी कहाँ लिखो? लेफ्ट हैंड। पता चल गया? Yes. Same hand पे आ गया, expense on left side, balance sheet also left side. अच्छा income पे भी यही rule है। देखो profit and loss account में income कहाँ पे record करते हैं? Right side. Understood? तो income में मैंने plus किया, outstanding income plus किया, इसका hand rule क्या हो जाएगा? Same hand. Right hand. तो यहाँ से मेरी इनकम कहाँ रिकॉर्ड हो जाएगी? Right side. मतलब प्रॉफिट एंड लॉस में राइट पे लिखा, बैलेंस शीट पे भी राइट, राइट। आउटस्टैंडिंग इनकम। क्लियर है सबको? यस। अब ये एडवांस के साथ खेलते हैं। एडवांस में उल्टा करो, उल्टा मतलब वी विल राइट ऑन ऑपोजिट हैंड, एक हाथ बीजा हाथ की ताड़ी आप ही दे से। एडवांस यहाँ पे सबसे पहले एडवांस क्या करते हैं? पहला इफेक्ट सब्ट्रैक्ट, मतलब एडवांस में एक्सपेंस पे किया, एक्सपेंस पेड इन एडवांस, एडवांस एक्सपेंस यहाँ क्या किया? सब्ट्रैक्ट। माइनस कौन से हैंड पे? लेफ्ट हैंड। कौन से हैंड पे? लेफ्ट हैंड। बैलेंस शीट में कहाँ जाएगा? राइट। आ गया एक्सपेंस पेड इन एडवांस, प्रीपेड एक्सपेंस आ गया। आ गया सबको? यस सर। समझ में आ गया? नाउ यस। इनकम के साथ, इनकम पहले से ही मिल गया, पहले से रिसीव हो गया इनकम,
तो इनकम यहाँ पे माइनस क्यों करूंगा, क्योंकि वो ज्यादा इनकम मैं अपने इनकम स्टेटमेंट में गिनने वाला नहीं, मैं तो सिर्फ ईयर एंडिंग वाली ही इनकम गिनूंगा ना, जो इसी साल की है। एडवांस वाली इनकम प्रॉफिट एंड लॉस में कहाँ रिकॉर्ड किया? राइट साइड प्रॉफिट एंड लॉस में कहाँ रिकॉर्ड किया? राइट साइड बैलेंस शीट ऑपोजिट हैंड करो, ऑपोजिट हैंड मतलब लेफ्ट हैंड का क्या हो जाएगा? एडवांस इनकम। अभी सभी को आवड़ेगा? बिल्कुल आवड़ेगा। यस सर। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। सो नाउ टेक अ स्क्रीनशॉट, अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है गो विद दिस आल्सो, ये इंपॉर्टेंट है सर। यस बेटा। सर अगर एंटायर ईयर की अमाउंट दी हुई है ट्रायल बैलेंस में और हमें एडजस्टमेंट में नीचे बोला है कि आउटस्टैंडिंग इतनी अमाउंट है तो हमें माइनस करनी पड़ेगी ना? आउटस्टैंडिंग में हाँ, आउटस्टैंडिंग में प्लस कर दे बेटा। ये देखो क्यों प्लस करेंगे, क्योंकि आउटस्टैंडिंग का मतलब क्या है? आउटस्टैंडिंग बोले तो क्या होता है? ड्यू। ड्यू तो हो गई बट नॉट पेड, या अगर इनकम हो तो नॉट रिसीव्ड। पर पहला चीज ये समझ में आना चाहिए, क्या वो मेरा इनकम और एक्सपेंस है? हाँ, ड्यू हो गया है तो इस साल का एक्सपेंस, इस साल का इनकम आप गिनोगे हाँ या ना? उसको मानोगे इस साल का एक्सपेंस? हाँ, क्योंकि सर्विस तो आपने ले लिया, isn't it? रेंट आपने अकोमोडेट करके रखा हुआ है, किसी का वेयर हाउस, किसी का बिल्डिंग, भाड़ा देना पड़ेगा हाँ या ना? Yes. तो आपका एक्सपेंस बनता है हाँ या ना? Yes. सामने वाला इंसान रेंट मांगने आ सकता है, हाँ उसका हक है, क्योंकि आपका एक्सपेंस ड्यू हो गया। एक्सपेंस क्या हो गया? ड्यू हो गया, पर आपने तो पे किया तो एक्सपेंस है। एक्सपेंस गिनना है कि नहीं गिनना है आया ना? इसीलिए एक्सपेंस गिनना पड़ेगा, इसीलिए आउटस्टैंडिंग क्या करते हैं? प्लस ऐड कर देते। सर समझ गए? सर यस। सर पूछो बेटा। सर ये इनकम जो होती है उसको एसेट बाजू नहीं दिखाते, अपना एसेट नहीं हुआ वो इनकम? आउटस्टैंडिंग इनकम असेट हुआ ना? हाँ ये देखो दिखा हुआ अपन ने, ये देखो आउटस्टैंडिंग इनकम असेट, ये रहा राइट साइड बराबर छे। ओके देखिए एडवांस लिखा होगा तो लायबिलिटी होगा सर, मतलब एडवांस असेट तो आपड़े कारण किसी आमा शू થઈ જાય आउटस्टैंडिंग માં શું થાય? તમારી સર્વિસ તો ડ્યુ થઈ ગઈ છે હા, પણ તમે પૈસા આપ્યા નથી નથી પણ અહીંયા ઊંધું છે, અહીંયા પૈસા મળી ગયા પણ તમે નામ સર્વિસ ઇઝ રિસીવેબલ ઓર સર્વિસ ઇઝ પેએબલ, સર્વિસ ઇઝ રિસીવેબલ ઓર પેએબલ બરાબર ને? હા સર, અહીંયા પૈસા અમાઉન્ટ ઇઝ રિસીવેબલ એન્ડ પેએબલ, આ જ બે વસ્તુનો ખાલી ડિફરન્સ છે આપણી પાસે। ઓકે ઓકે રાઈટ, हाँ सर्विसेज रिसीवेबल एंड पेएबल। तो अब यहाँ पे क्या हो जाता है, अगर आउटस्टैंडिंग किसी का खर्चा है, तुमने दो महीने का सैलरी पे नहीं किया, आखिरी दो महीने फरवरी मार्च का सैलरी ही पे नहीं किया राइट, तो आपको क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले तो आपको अमाउंट रिसीवेबल या यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, पेएबल। तो मैं बोलूंगा पेएबल लायबिलिटी हो गया एक्सपेंस, हाँ यहाँ पे क्या हो गया, मैंने पहले से ही एक एम्प्लॉय को दो तीन महीने का सैलरी दे दिया, पैसा दे दिया, देखो पैसा दे दिया, अब सर्विसेज लेना बाकी, हाँ सर्विस लेना बाकी, तो अब सर्विस लेना कहाँ पे हो जाएगा? एडवांस। अंडरस्टूड? रिसीवेबल बोले तो एसेट। ओके सर। एनी डाउट्स? नो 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 सर। बढ़िया सर, चलो अभी आगे फटाफट क्वेश्चन के आगे बढ़ने हैं एंड लेट्स कंटिन्यू।
we will post it on liabilities side. Outstanding rent 300. Also, we have outstanding salary. Also, salary pay take kar raha bachcho. 23,000. Bahut badhiya. Aur is pe bhi 950 minus plus. Outstanding beta. Outstanding. फिर से outstanding. We will plus. Add outstanding minus नहीं होगा. Outstanding क्यों plus होगा? Salary due हो गया. पर आपने pay किया. नहीं. तो अब आपको total कितना salary pay करने का? 23,000 plus 950. ये भी आपका pay करना बाकी है. और आपको expense में गिनना पड़ेगा. वो आपका liability है. प्रॉफिट बना के घर ले जा सकते नहीं वो, इसीलिए आउटस्टैंडिंग को आप लायबिलिटी लिखो, सैलरी 950. प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में रखेंगे तो पार्टनर्स खा जाएंगे ना. यस एग्जैक्टली. आर यू ऑल क्लियर विद दिस आउटस्टैंडिंग एंड एडवांस एक्सपेंस एंड इनकम? यस सर. बहुत बढ़िया. अभी आगे डेप्रिसिएशन ऑन मशीन. सो नाउ पुट इट ऑन फर्स्ट पुट इट ऑन मशीन डेप्रिसिएशन एंड मशीन फॉर ऑफिस. इसको ऐड कर दो इसके साथ. सर कमल सर ने बोला था कि डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी ट्रायल बैलेंस में इसलिए दिए क्योंकि वो रॉन्ग कैलकुलेट हुई है. हाँ क्यों रॉन्ग कैलकुलेट हुई है? क्योंकि ये जो है ये ओपनिंग बैलेंस नहीं है ना. 3500 ओपनिंग बैलेंस रॉन्ग दिया है. सही बोला सर ने. इसलिए हमको करेक्ट ढूंढना पड़ेगा. करेक्ट हमने अभी ढूंढा था. 40,000 कैसे आएगा? उसको प्लस कर देंगे. इसीलिए ये डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा? यस बराबर ना. क्योंकि अगर हम 10% निकालेंगे तो 40,000 का आना चाहिए, 36,500 का नहीं. अंडरस्टूड? यस. So machine for office you will have here. You will take always asset side 36,500. Add कर दो depreciation the year. और इसको मैं यहाँ पर T word mention कर रहा हूँ. Depreciation trial balance का सिर्फ सिंगल इफेक्ट, ओनली सिंगल इफेक्ट. नाउ आई विल गेट 40,000. सर ये टी क्यों लिखा है? ट्रायल बैलेंस का डेप्रिसिएशन है. ओके इसलिए टी मेंशन करेंगे. ऑलराइट. तो आप जब भी इसे रिफर करो तो धोखा मत खा जाओगे. सर ऊपर भी डेप्रिसिएशन नीचे भी डेप्रिसिएशन, हम कहां जाएं बीच में फंस गए. So now depreciation at the rate adjustment 10% of adjustment wala 4000. yes 4000 aa jayega. 36,000 outer column. ab acha wo effect kaun se dete hain hum adjustment ke? Right. 4000 ka second effect kaha jayega? Profit and loss account debit side depreciation on machine direct outer column 4000. sir agar machinery ke baaju mein office nahi diya ho to machine ke agar hame specify nahi kiya ho ki office ka hai to hum office ka hi manenge na. ye office word nahi diya ho par dhyan dena, par question mein kahin pe bhi factory word mention kiya ho jaise factory rent factory salary फैक्टरी एक्सपेंस तो પછી આપણે ફેક્ટરી વાપરીએ છીએ આ મશીન પછી ટ્રેડિંગ માં જતું રહેશે એનું ડેપ્રિસિએશન. ઓકે ચાલાયો. મશીન એટલે આપડા મેન્યુફેક્ચર માટે કામ લાગે છે. પ્રોફિટ એન્ડ લોસ એટલે એડમિનિસ્ટ્રેશન માટે લાગે છે. ચાલી ગયું? ઓકે. તો અગર ઓફિસ વર્ડ નહીં દિયા હો તો આપકો લેના ચાહીએ ટ્રેડિંગ. બટ ટુ અવોઇડ ધીસ બોર્ડ પર્સનલ વિલ ઓલવેઝ પ્રોવાઇડ યુ ધ વર્ડ ફેક્ટરી ઓર ઓફિસ. चलो दूसरा फर्नीचर
फुट टेक ऑन फर्नीचर 12,000 फर्नीचर पे 5% डेप्रिसिएशन Six hundred. 11400 And outer column 114. 114. चलो आप ही तो इन्हों clear effect. इसका second effect दे दो. Profit and loss account on furniture depreciation 600. Depreciation on furniture. चल अब आता है important adjustment. ये वाले तो सब easy थे. Now very first put take on this leasehold building. What we are doing right now? Leasehold building पे 110 से आप यूज कर रहे हैं तो ये है आपका जो आपने कॉन्ट्रैक्ट पे बिल्डिंग लिया हुआ है तो कॉन्ट्रैक्ट वाले पे डेप्रिसिएशन बेटा प्लीज म्यूट कर दो अपने आप को जो कॉन्ट्रैक्ट पे लिया हुआ है उस पे आप डेप्रिसिएशन नहीं लगाते हैं उसको आप राइट ऑफ करते हैं सो लीज होल्ड बिल्डिंग 5 साल के लिए है 110-14 से अच्छा व्हाट इज द अमाउंट 14,000 बहुत इंपॉर्टेंट अमाउंट है ये 14,000 डायरेक्ट यहाँ इनर कॉलम में मेंशन होगा 14,000 नाउ हाउ यू विल राइट ऑफ दैट Return of this year. Why I'm using this word this year? इस साल का return of आपको ढूंढना है और वो बहुत important रहेगा. So for that, please understand here. Now very first, leasehold building return of working note mention कर सकते हो hidden adjustment number one H1. Now, leasehold building आपने लिया 110-14 से कितने साल के लिए 5 years और 5 years ध्यान देना अपना year ending कौन सा है 31st 17 मतलब 1/4/16 से 31/3/17 अपना current year ठीक है तो इस बिल्डिंग को अभी कितना अमाउंट हमें बताया जा रहा है 14,000 yes. तो ये 14,000 ईयर एंडिंग में आया कहां से ये 31/3/13 को आया कहां से ओपनिंग बैलेंस में आया ना yes. Can I say this is the opening balance of leasehold building yes how much 14,000 is opening balance Opening balance of this year, ध्यान देना. Opening balance of this year would have been closing balance of the next 31/3/17 year. पिछले साल का closing इस साल का क्या हो गया? Opening. मतलब पिछले साल 14,000 पे इसको close किया था. Understood? अच्छा ये कब से है? 14. तो इसका कौन सा साल होगा 1/10/14 से 31/3/15 मार्च 15 नाउ कैन यू सी हियर इयर्स आर मैचिंग नाउ तो इसका मुझे ओपनिंग वैल्यू दिया नहीं है जबकि मुझे राइट ऑफ किस पे करना चाहिए मेन वैल्यू पे ओपनिंग वैल्यू पे करना चाहिए यस चलो ओपनिंग वैल्यू नहीं दिया बट मेरे पास ये इंफॉर्मेशन है कितने साल है यस yes. तो अब यहां से गिनो ये कितना टाइम हुआ Six months. बहुत अच्छे फर्दर वन ईयर पूरा साल कैन आई से हाउ मच इट इज यूज्ड 1.5 ईयर
How much it is used? फिर से. 1.5. How much it is used? 1.5 years. 1.5 years use हो गया. Yes. Now how much is remaining? 3.5. Remaining. 3.5. 5 minus 1.5. 3.5. 3.5. Can I say now this 14,000, which is this year, we have to use for how much? 3.5 years. 3.5. मतलब ये 14,000 को अब मैं और 3.5 साल use करने वाला हूँ. Further, जितना भी हो हमारा उससे कोई लेना देना नहीं. कंसेप्ट तो यहाँ पर क्लियर हो गया. कितना साल यूज करना है? 3.5. So 14,000 I am going to use for how much? 3.5. So for 4,000. One year, 4,000. Much I will write down. 4,000. इसीलिए यहाँ पे डिवाइड बाई 5 करेंगे नहीं, क्या करेंगे? 3.5. अच्छा सर आपने ये तो समझा दिया, तो आप बता दीजिए ओपनिंग वैल्यू क्या होगी इसकी. ठीक है चलो ढूंढते हैं. 4,000 एक साल हम निकाल रहे हैं. एक साल का 4,000 निकाला. यस और नो? यस. ठीक है yes. तो यहाँ हमने 4,000 माइनस किया होगा पिछले साल. यस yes. तो अभी ऐड कर दें. 18,000 वैल्यू हो सकता है. यस yes. अच्छा ये 6 महीने हुआ है तो क्या 4,000 लगा होगा? साल का है तो 6 महीने का 2,000. तो यहाँ 2,000 लगा होगा. Can I say opening value would have been 20,000. तो करो 20,000 कितने साल यूज करना है? 5 years divide by 5. Are you getting 4,000 or not? Yeah. Yes. खबर बड़ी गई. कह रही थी आपने शोध यू. Yes. तो आपको डायरेक्ट 3.5 से ही डिवाइड करने से भी आंसर मिल जाएगा. ध्वज okay. बेटा कोई डाउट हो तो यू रेज हैंड. इज देयर एनीथिंग यू वांट टू शेयर? एवरीवन इज क्लियर? यस सर. सो हाउ मच वी विल राइट ऑफ यू? वी विल राइट ऑफ 4,000 पर एनम. Okay, so let's finish it off. This was the important point in the question. Nothing else remains now. Very important. Minus karo 10,000. Abhi bhi baki hai. Is tarah aap aage continue karte jaoge, to har saal kam hote hote last saal aapko 2,000 bachega. Wo bhi khatam ho jayega aakhri 6 mahine. चलो इसका सेकंड इफेक्ट सेम लाइक डेप्रिसिएशन. माइनस फ्रॉम असेट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड टू लीजोल्ड बिल्डिंग रिटन ऑफ 4,000 हिडन एडजस्टमेंट नंबर 1 वर्किंग नोट 1. एनीवन हैविंग एनी डाउट्स अप टिल हियर? सर बोलो बेटा. सर लीजोल्ड बिल्डिंग का ओपनिंग बैलेंस कैसे फाइंड आउट किया? अच्छा चलो वापस एक बार देख लेते हैं. अभी तक कितना यूज कर लिया है हमने उसको? एक साल 6 महीने यूज कर लिया है. यस. ये पता चल गया बेटा? हाँ हाँ हाँ. और इसका वैल्यू अभी कितना है मेरे पास? 14,000 है. यस. रिवर्स जाओ. 4,000 राइट ऑफ किया होगा. यस. प्लस कर दो 14 + 4 18,000. यस. 6 महीने यूज किया है, 2,000 यूज किया, प्लस कर दो प्लस 2,000 20,000. यस गॉट इट. 14,000 प्लस 6. ओके चल. एंड लास्ट बट नॉट लेस्ट एडजस्टमेंट हिडन 8% डीलर्स लोन. ये तो आप ही खुद सॉल्व कर लोगे. मेरे साथ लायबिलिटीज पे आ जाओ. लीला इज आउटसाइडर. 8% लोन फ्रॉम लीला
और आपने लोन लिया 1,11,16 टोटल अमाउंट ऑफ लोन इज 30,000 अब लोन लिया है तो इसका इंटरेस्ट कितना आउटस्टैंडिंग हो जाएगा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट फॉर हाउ मेनी मंथ्स 5 months और 5 months तो चलो तुम लोगों के लिए मैं यहाँ पर सॉल्व करता हूँ 30,000 इनटू हाउ मच 8% इनटू हाउ मच 5/12 क्या बात है बढ़िया इसका मतलब यहाँ तो कोई डाउट रहना चाहिए नहीं कितना अमाउंट है बच्चों 1,000 ऐड कर दिया 31,000 બીજો ઇફેક્ટ ક્યાં આપીશું લોન લીધી છે તો ઇન્ટરેસ્ટ એક્સપેન્સ છે ભરવું પડશે સો એક્સપેન્સ પ્રોફિટ એન્ડ લોસ અકાઉન્ટ સો ઇન્ટરેસ્ટ ઓન લીધા લોન હાઉ મચ 1,000 ચલો ફટાફટ હવે ક્વેશ્ચન પતી ગયા છે સિંગલ સિંગલ ઇફેક્ટ આપતા જાઓ ટ્રાયલ બેલેન્સ ના કેપિટલ ડ્રોઈંગ્સ completed suppliers we will say suppliers will be here creditors so suppliers 60,000 goods returned so debit wala hai sales return inner column mein likhe sales return debit 2000 put on sales now put on sales purchase in sales mein 2,60,500 outer column 2,58,500 also put on purchases 1,40,000 now purchase returns credit wala purchase returns 3000 aaj aapka format banane mein time gaya hoga next time aap format ghar se banayenge jisse hamara time bache purchase return bhi minus kiya 1,37,000 order column likh do now bills debit is bills receivable bills receivable current assets 15,000 bills payable current liability 20,800 cash current asset 1,000 is cash bank is bank overdraft 14,000 yes 14,000 आपकी liability है you have to pay to bank bad debts and bad debts reserve let's put it down debit 400 is bad debts 1300 minus करना है उसे bracket में रखना है यहाँ पे outer column will be 3600 are you all getting this further wages trading account debit side 35,000 outstanding wages it is our liability only single effect machine completed depreciation on machine completed furniture done opening stock trading account debit side opening stock 46,100 prepaid insurance prepaid pehle hi paisa de diye services asset. receivable asset very good prepaid insurance 200 is it yes salary completed insurance premium expense कितना बड़ा इंश्योरेंस प्रीमियम आपने 2,000
rent and taxes completed, advertisement expense. So to advertisement expense, kharcha hua, sales, selling and distribution, 2900. Goodwill. Asset. So goodwill, intangible asset, 72,000. चलो आप कंटिन्यू करें. प्रॉफिट एंड लॉस की बारी आ गई. देखो यहाँ मैंने टोटल के फॉर्मूलाज लगाए हुए हैं, सो यू विल फाइंड इट वेरी इजी. क्रेडिट साइड इज हायर ट्रेडिंग अकाउंट में. तो ट्रेडिंग अकाउंट से हमें मिलता है प्रॉफिट. क्या बोलेंगे इसको, कौन सा प्रॉफिट? अकाउंट से कौन सा मिलेगा? ग्रॉस प्रॉफिट कैरीड फॉरवर्ड. करो अपने कैलकुलेटर पे, 368,500 माइनस 218,000 150,400 ऐसा ही कुछ मिला? Yes, sir. 150,400 अब इसे लिख देंगे profit and loss account credit side by gross profit brought forward. अच्छा यही है यहाँ पर एक ही आइटम, तो इसमें से माइनस करो सारे. डेबिट का टोटल आ रहा है 54,350. यहाँ से भी मुझे मिलेगा नेट प्रॉफिट कैरी फॉरवर्ड. कितना हुआ? क्रेडिट माइनस डेबिट करो, 150,400 माइनस 54,350 96,050 96,050 लिख लीजिए. अप्रोप्रिएशन में क्रेडिट प्लस 1500 97,550 माइनस 9,000 88,550 आ गया सबका. 88,550 यस सर. नाउ यस, यहाँ दोनों पार्टनर को डिविजिबल प्रॉफिट और शीला दोनों को यहाँ डिस्ट्रीब्यूट करना है. अब बिना देखे इक्वल में मत डिस्ट्रीब्यूट कर देना. 2:1 कैपिटल रेशियो है उनका, सो लिखो 2 नेट डिविजिबल प्रॉफिट. What is the ratio? That is 2:1. Capital ratio कहाँ से आया सर? Question के starting में हमने लिया था यहाँ capital ratio 2:1. All right. Now it is for Neela 59,033. Yes, into 2/3 59,033 for Sheila 29,517 88,550 into 1/3 29,517. चलो इसे लिख दो. यहाँ अप्रोप्रिएशन में डेबिट आया तो पार्टनर्स कैपिटल में क्रेडिट बाय नेट डिविजिबल प्रॉफिट 831,317. Now 165,033 minus 20,900 बनने में प्रॉफिट मल से. ये सिर्फ मुझे ही मिला या सबको मिल रहा है? सर आ गया. यस आ गया. क्या है ये? कैपिटल का बैलेंस. तो अब इसे लिखेंगे टू बैलेंस कैरिड फॉरवर्ड. ये लायबिलिटी पे कहाँ जाएगा? सेम हैंड. देखो आपका यहाँ लेफ्ट हैंड है, बैलेंस शीट में भी लेफ्ट हैंड, कैपिटल में नीला.
Now Sheila, A2517 minus 14600 67917. यहाँ पे भी लेफ्ट हैंड साइड मतलब यहाँ लिखो बैलेंस शीट लायबिलिटी साइड पे लिखा जाएगा so Sheila will have this amount and your balance sheet must get tally 3411100 3411100 please let me know if you have any kind of issue with this are you able to solve it yes sir all right so you can take illustration number 1 as your homework aap use khud se solve karo illustration number 1 and that will be all for the day so stay happy stay motivated keep learning what you are practicing have mastery on that goodbye everyone take care bye sir bye bye sir goodbye goodbye bye sir yeah bye bye